आज हम बात करने वाले हैं HP के एक बेसिक लेकिन बहुत ही प्रैक्टिकल कीबोर्ड के बारे में। HP के 100 वायर्ड कीबोर्ड। आज हम इसका कंप्लीट अनबॉक्सिंग करेंगे, इसके सभी फीचर्स देखेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि क्या यह कीबोर्ड आपके लिए सही है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, यह है HP के 100 का बॉक्स। HP ने इसमें ज्यादा फैंसी पैकेजिंग नहीं की है क्योंकि यह एक बजट कीबोर्ड है। बॉक्स खोलते ही सबसे पहले हमें मिलता है कीबोर्ड का प्रोटेक्टिव प्लास्टिक कवर और यहाँ है हमारा HP के 100 कीबोर्ड। पहली नजर में यह कीबोर्ड बहुत ही सिंपल और क्लीन दिखता है। यह फुल साइज कीबोर्ड है जिसमें न्यूमेरिक कीपैड भी है। बिल्ड क्वालिटी देखने में डिसेंट लग रही है इस प्राइस रेंज में। यह एक स्टैंडर्ड फुल साइज कीबोर्ड है। डायमेंशंस लगभग 440 मिलीमीटर, x 155 मिलीमीटर, x 25 मिलीमीटर, वेट करीब 500 ग्राम, कलर काला, साथ ही सफेद की बटन। लेबल दोस्तों, बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यह एक प्लास्टिक बॉडी कीबोर्ड है, लेकिन प्लास्टिक की क्वालिटी अच्छी है। न तो बहुत सस्ती लगती है और न ही बहुत प्रीमियम। यह उस कैटेगरी में है जिसे हम डिसेंट बिल्ड क्वालिटी कह सकते हैं। यह एक वायर्ड कीबोर्ड है जो USB-A कनेक्टर के साथ आता है। केबल की लंबाई लगभग 1.5 मीटर है, जो अधिकांश डेस्क के लिए पर्याप्त है। सेटअप बिल्कुल सिंपल है। प्लग एंड प्ले, बस USB पोर्ट में लगाइए और तुरंत काम करना शुरू कर देता है। कोई ड्राइवर्स इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। विंडोज, मैक और लिनक्स सभी ऑपरेटिंग सिस्टम्स के साथ कॉम्पैटिबल है। यह मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, मैकेनिकल नहीं। कीज का फील सॉफ्ट है और रिलेटिवली क्वाइट है। तो दोस्तों, यह था HP के 100 वायर्ड कीबोर्ड का कंप्लीट रिव्यू। अगर आपको यह वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक करना न भूलें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि आपको हमारे लेटेस्ट टेक वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आप इस कीबोर्ड को खरीदना चाहते हैं तो Amazon बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बेस्ट प्राइस के साथ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कमेंट्स में बताइए कि आप कौन सा कीबोर्ड यूज करते हैं और क्या आप इसे खरीदने के बारे में सोच रहे हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।